ये बताइए, आप जो आई थी उस टाइम जब मैंने आपको देखा था तो आपका ये वर्ड था कि पैसे चाहे जितने ले लिए, पैसे का कोई इशू नहीं है। मेरी तकलीफ से मैं गुजर रही हूँ। मतलब क्या साल से? मैं 5 साल से 5 साल से। आप अपने आप बताएं क्या क्या तकलीफ थी? मुझे ये कमर में दर्द था, मेरी नस ब्लॉक थी, ये घुटने काम नहीं करते थे, मैं सो पड़ती थी, बहुत ज्यादा कंटिन्यू दर्द रहता था। कंटिन्यू दर्द होता है जी, अल्लाह। मतलब कहने में घुटने तुम बैठ नहीं पाती थी? नहीं बैठ नहीं पाते, सालों से सालों से नहीं बैठ पाते। पेट कैसा है? पेट भी अल्लाह करम नॉर्मल लग रहा था, हल्का हल्कापन लग रहा है, बॉडी भी हल्की लग रही है। सर हल्का हुआ है? सर में दर्द रहता था कंटिन्यू, सर भी हल्का लग रहा है, ये सब। तुमने और आपके जो बहनों साहब आए थे, आप उन्होंने कम से कम 10 बार आपने ये कहा था डॉक्टर साहब पैसे का कोई इशू नहीं है, पैसा और ले लीजिए, पैसे का कोई इशू नहीं है, पैसा और ले लीजिए। पहली सीटिंग में आराम मिला, थोड़ा सा हमें बैठ के और दिखाते हैं जी। और आपने अपनी मर्जी से कहा था कि मैं वीडियो बनवाऊंगी। जी जी, मैंने। तो आप क्या मैसेज देना चाहिए सबको? हर इंसान को ये संदेश देना चाहती हूँ कि हर कोई शेरवानी साहब आइए, डॉक्टर साहब के पास आइए और ये ट्रीटमेंट कराइए। अल्लाह करम बहुत आराम है, मुझे बहुत आराम है। मैं पेशेंट लोग को भी देख रही हूँ, सबसे मैंने मालूमात किए तो हर किसी के मुंह से मैंने यही सुना कि पहले से बहुत रिलीफ है, सबको आराम है। तो मैं यही दूंगी संदेश कि जिसको भी ये तकलीफ है, आजकल मैक्सिमम लोगों को यही तकलीफ है, तो आप आइए यहाँ और इलाज करवाइए। और आप कहाँ से? मैं जमशेदपुर झारखंड से। अच्छा, और तुम्हारे बहनों खालिद शेरवानी? जी जी, खालिद शेरवानी। उन्होंने वो साथ में आए थे शायद या उन्हीं के घर पर मैं आई थी। अच्छा, उन्हीं के घर पे आई हो, उन्होंने रेफर किया था? जी जी, मैं यूट्यूब में आपको देखती थी 1.5 साल से। जी जी जी। तो एक बार मैंने हिम्मत कर ही ली कि मैं जाकर दिखा ही देती अच्छा, हूँ। थोड़ा सा मैं ये कहूंगा कि जब इंसान देखता है तो थोड़ा डरता है। नहीं, डरने वाली कोई बात नहीं। आप तो बिल्कुल नहीं डरी? बिल्कुल नहीं। और मैं बड़ी हिम्मत से आपने ट्रीटमेंट लिया, तो आपको पहली सीटिंग में आराम लगा? बिल्कुल, मैं बिल्कुल नहीं डरी। अगर डरती तो मैं फिर दोबारा नहीं आती। बिल्कुल नहीं आती। हमने 3 दिन ट्रीटमेंट दिया। अच्छा ट्रीटमेंट है? बहुत जबरदस्त। अब ऐसा तो नहीं है कि जैसे ऐसा लग रहा हो कि पैसा ले लिया या पैसा ले लिया? आपका बार बार ये वर्ड था कि पैसे का कोई इशू नहीं है, पैसे कोई इशू नहीं है। अगर मुझे ऐसा लगता है फर्स्ट डे आके फिर नेक्स्ट डे में आती ही नहीं, अगर मुझे ऐसा लगता तो। जी जी। जब मुझे फायदा लगा तो मैं दूसरे दिन नहीं, कभी कभी ऐसा होता है एक पेशेंट को 12 सीटिंग ले ली, 12 सीटिंग में आराम नहीं लगा, 13वीं सीटिंग में आराम लगा, ऐसा भी हो जाता है कभी कभी। इसीलिए हमने बॉडी पे लिख रखा है कि बॉडी पे डिपेंड करता है कि आप 1 दिन में भी सही हो सकते हैं, 10 दिन में भी सही हो सकते हैं, और महीने में भी सही हो सकते हैं, 6 महीने में भी सही हो सकते हैं। कभी कभी 100 में से 5 लोगों की ऐसी बॉडी निकल जाती है कि लंबे टाइम में ठीक होती है, क्योंकि उनकी डिस्क कमजोर निकल जाती है, अंदर से नसें कमजोर निकल जाती है, वो लेट ठीक होती है। वरना मुझे पहले ट्रीटमेंट में मुझे आराम लगा। जी जी, बहुत अच्छा।